नमस्कार यह वीडियो अंबुजा फाउंडेशन वानामती एवं प्रिसिजन डेवलपमेंट संस्था द्वारा आपको दिया गया कपास निरीक्षण भट्टी जो बीटी कपास में इस्तेमाल होता है उसके बारे में है बीटी कपास में आ, आपको ये कपास निरीक्षण भट्टी उपयोग करने के लिए मिली होगी जिससे आप बीटी कपास में आ, इस कपास निरीक्षण भट्टी आपके पौधे के पत्ते से मैच करके उस समय पे कितना दानादार यूरिया खाद देने की आवश्यकता है वो निर्धारित कर सकते हैं आ, और उसमें जो खास आ, कुछ आ, महत्व की जानकारी है जो हमें ध्यान में रखनी है कि ये कपास निरीक्षण पट्टी है ये बीटी कपास के लिए ही इस्तेमाल हो सकती है और उसमें भी दानादार यूरिया कितना डालना चाहिए आ, वो आप निर्धारित कर सकते हैं जब आप बीटी कपास में आ, अपना पौधे के पत्ते से आ, कलर मैच करेंगे तो कलर के हिसाब से उसके साथ ये दी ये फोल्डर में ये जो टेबल है उसमें आपको बताएगा कि आ, उस समय पे आपको प्रति यूरिया की कितनी मात्रा देने की आवश्यकता है आ, लेकिन अभी कुछ किसान है वो आ, सिर्फ यूरिया डालने की यूरिया सिर्फ यूरिया नहीं डाले उसके साथ दूसरे खाद भी मिक्स कर रहे तो अभी अगर दूसरे खाद भी मिक्स कर रहे हैं आ, तो क्या करना चाहिए आ, कैसे देना चाहिए उसकी हम बात करेंगे तो आ, जैसे हमने बात करी आ, कि कपास निरीक्षण पट्टी तो हमें बताता है कि यूरिया कितना यूरिया की मात्रा कितनी डालनी है तो अगर आप सिर्फ यूरिया डाल रहे हैं तो आप इसमें जो दी गई मात्रा है उतना ही आ, उतना ही डालिए लेकिन अगर आप साथ में कोई दूसरा एनपी के खाद अगर मिक्स कर रहे हैं जो ज्यादातर देखा गया है आप इस टेबल में देख सकते हैं कि जो अलग अलग एनपी के खातर है जैसे 20-20 जीरो पंद्रह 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 बारह बत्तीस सोलह दस छब्बीस छब्बीस ऐसे एनपी के खातर अगर यूरिया के साथ मिक्स करके डाल रहे हैं तो हमें जो ये एलसीसी जो यूरिया की मात्रा बताता है कि उस समय कितना डालना चाहिए उसको कम करके डालना चाहिए अभी हम एक उदाहरण लेके समझते हैं तो पहले तो कौन सा एनपीके खाद मिक्स कर रहे हैं वो देखें क्योंकि हर एक खाद में उसके जो मात्रा है वो उसके नंबर के अनुसार उसमें नाइट्रोजन फास्फोरस या पोटाश तत्व की मात्रा रहती है तो जो भी आप खाद डाल रहे हैं उसका तो पहला नंबर होगा वो नाइट्रोजन की या प्रमाण उस खाद में बताता है जैसे अगर हम बात करें 20 20 0 तो जो 20 नंबर है मतलब वो खाद में 20 प्रतिशत नाइट्रोजन है यानी कि आप 100 किलोग्राम तो 20 20 जीरो नाइट्रोजन आपको मिलेगा वैसे ही हर खाद में जो पहला नंबर होता है उसमें वो नाइट्रोजन का प्रमाण उस खाद में बताता है जैसे 15 अठारह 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 में अठारह परसेंट होगा पंद्रह पंद्रह में पंद्रह परसेंट होगा बारह बत्तीस सोलह में बारह परसेंट होगा और दस छब्बीस छब्बीस में दस परसेंट नाइट्रोजन होगा तो अगर ये वाला कोई भी खाद अगर आप यूरिया के साथ मिक्स करके डाल रहे हैं तो जो कपास निरीक्षण पट्टी द्वारा आपको जो आ, यूरिया की मात्रा मिलती है उसको कम करके डालना चाहिए एक उदाहरण लेके हम समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपकी कपास निरीक्षण पट्टी में आपका चार नंबर का कलर है आ, जो आपके पत्ती के साथ मैच हो रहा है तो चार नंबर के अनुसार जो कपास निरीक्षण पट्टी बताता है कि आपको उस समय पे प्रति एकड़ पैंतीस किलो यूरिया खाद डालने की आवश्यकता है तो अगर आप सिर्फ यूरिया खाद ही डाल रहे हैं तब तो आपको पैंतीस किलो प्रति एकड़ यूरिया खाद डालना है लेकिन अगर आप उसके साथ उस समय पे इसमें से कोई भी खाद अगर मिक्स कर रहे हैं मान लीजिए एक उदाहरण लेते हैं कि बीस बीस जीरो वाला खाद अगर आप मिक्स कर रहे हैं तो उसमें भी प्रति एकड़ आप कितना मिक्स कर रहे हैं वो ध्यान में रख के यूरिया का जो मात्रा है उसको कम करना है जैसे आप प्रति एकड़ 40 से 50 किलोग्राम अगर 20 बीस जीरो अगर मिक्स कर रहे हैं तो आपको इसमें जो यूरिया की मात्रा आ रही है उसमें से 15 से 20 किलो कम करना है मतलब 35 किलो की जगह पे आपको 15 से 20 किलो ही यूरिया डालना है और अगर बीस बीस जीरो वाला खाद अगर बीस से पच्चीस किलो प्रति एकड़ मिक्स कर रहे हैं मतलब आपको आठ से दस किलोग्राम जो यूरिया खाद है वो कम करना है मतलब पैंतीस किलो की जगह पे तब आपको पच्चीस किलो ही यूरिया खाद डालना है तो वैसे ही आप अगर यूरिया खाद के साथ अगर दूसरा कोई ऐसा एमपी खाद अगर मिक्स कर रहे हैं तो उसमें नाइट्रोजन का प्रमाण कितना है वो ध्यान में रख के आप जो यूरिया की मात्रा है उसको कम करके डालना है ये जो माहिती पत्रिका है अगर आप WhatsApp यूज कर रहे हैं तो हम उसके माध्यम से भी आपको भेजेंगे अन्यथा अगर आपको इसके लिए ज्यादा कोई प्रश्न है तो आप अपने अंबुजा फाउंडेशन के प्रतिनिधि से आप उससे वार्तालाप कर सकते हैं या तो ये वीडियो देख के जानकारी ले सकते हैं धन्यवाद